तो हाँ जी, फाइनली अपनी पत्थरकार वाली बुलेट भाई हो चुकी है कंप्लीट रिस्टोरेशन। आपने पहले कंडीशन इसकी चेक करी थी और अब कंडीशन चेक करो। रुपेंद्रा बुलेट वर्कशॉप भाई HR 33। ओके जी, ओवरऑल लुक लेको भाई, अलॉय व्हील और हॉर्न तो खैर पहले के हैं अपना। बाकी रिस्टोरेशन वर्क किया गया जैसे बफिंग, पेंट, निकल, जिंक, बफिंग। ओके जी, करो लुक चेक। फुल व्लॉग भी आ चुका है, जाके ज़रूर चेक करना। वायरिंग इलेक्ट्रॉनिक पार्ट अपने नए डलते हैं, जिस तरह इंडिकेटर हो गया, मीटर हो गया, इस पार्ट से इसने नए डाले गए हैं। खर्चा इसलिए आ जाता है भाई क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक पार्ट इसलिए हम नहीं डालते हैं, लेदर वगैरह, बेरिंग, ताकि 5-7 साल तक बंदा चलाए, कोई प्रॉब्लम ना हो, अपना सिर्फ सर्विस वर्क वगैरह कराए। ओके जी, तो विजिट करो रुपेंद्रा बुल्ट वर्कशॉप अगर करानी है बुल्ट रिस्टोरेशन।